बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला की हिफ्ज़ व अमान में होंगे। हबीब भाई गोट फार्म डेरा गाजी खान से आप दोस्तों की खिदमत में हाज़िर हूँ। आज अल्हम्दुलिल्लाह आप दोस्तों के लिए एक बेहतरीन और वीआईपी टाइप्स की यंग मक्खी चीनी प्रेग्नेंट बकरियों की एक लाट लेकर हाज़िर हुए हैं, जो कि कुल टोटल 13 जानवरों पर मुश्तमिल है। माशाल्लाह एक नंबर 1 टॉप क्वालिटी पे आने वाली ब्रीड है। चीज़ें और क्वालिटी आप दोस्तों के सामने माशाल्लाह ये चीज़ें चेक करें। सभी की सभी चीज़ें हुस्न और ख़ूबसूरती के एतबार से एक से बढ़कर एक, और माशाल्लाह बिल्कुल तोता शेप में माशाल्लाह। कलर प्रिंट चेक करें माशाल्लाह, कुछ लाइट कलर में कुछ ब्राउन कलर में माशाल्लाह। सभी की सभी चीज़ें एक से बढ़कर एक माशाल्लाह। आप दोस्तों को चला फिरा कर और एक एक करके जानवर भी चेक करा देते हैं माशाल्लाह। नंबर 1 पर ये चीज़ चेक करें। नंबर वाइज आप दोस्तों को चला फिरा कर ये चेक कराने का मकसद ये होता है कि जानवर आप दोस्तों को वाज़े हो जाएं। दांत चेक करें माशाल्लाह, दांतों में 2 दांत और हैवाना बना रही है माशाल्लाह। 2 से 2.5 माह की कन्फर्म प्रेग्नेंट माशाल्लाह। ये चीज़ चेक करें बिल्कुल तोता शेप में माशाल्लाह। कान देखें, प्रिंट चेक करें माशाल्लाह। नंबर 2 पर ये चीज़ चेक करें माशाल्लाह। सभी चीज़ें हुस्न और ख़ूबसूरती के एतबार से एक से बढ़कर एक माशाल्लाह। हैवाना चेक करें माशाल्लाह। दांत भी आप दोस्तों को चेक करा देते हैं माशाल्लाह। दांतों में 2 दांत माशाल्लाह और प्रिंट देखें, ये चीज़ चेक करें। इसी तरह आप दोस्तों को एक के बाद दीगरे दूसरे जानवर भी चेक करा रहे हैं। और नंबर 3 पर ये चीज़ चेक करें, ये भी दांतों में 2 दांत, सभी माशाल्लाह अच्छी और टॉप क्वालिटी वाली, बिल्कुल नरम व मुलायम जल्द में, और हैवाना चेक करें माशाल्लाह। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से सभी की सभी चीज़ें बिल्कुल कन्फर्म प्रेग्नेंट माशाल्लाह। ये चीज़ चेक करें और बिल्कुल तोता शेप है माशाल्लाह। फेस चेक करें, नकोड़ा देखें, झालर माशाल्लाह, हाइट लेंथ चेक करें। और नंबर 5 पर माशाल्लाह ये चीज़ चेक करें, दांतों में ये भी 2 दांत। इसी तरह आप दोस्तों को दूसरे जानवर भी चेक करा देते हैं माशाल्लाह। जानवर आप दोस्तों ने चेक करने हैं, और सबसे पहले ये जानवर रखना, इनकी देखभाल करना, इनकी केयर करना हमारे प्यारे आका मौला हुज़ूर अलैहिस्सलाम की सुन्नत मुबारक है। आप दोस्त भी इस सुन्नत को तरजीह दें, इंशाअल्लाह ताला इससे आपके रिस्क में इजाफ़ा होगा। और ये एक बायसे बरकत वाला काम भी है, और ये एक तिजारत वाला काम है। अल्लाह ताला ने तिजारत में कई गुना ज़्यादा रिस्क रख रखा है। आप दोस्त तिजारत को ज़रूर फ़रोग़ दें, इंशाअल्लाह इससे आपको बहुत मुनाफा होगा, और ये एक प्रॉफिट है बार के मेरे दोस्तों माशाल्लाह। ये चीज़ चेक करें, जानवर आपको तसल्ली के साथ एक एक करके चेक करा रहे हैं, ताकि आप दोस्तों को वाज़े हो जाए माशाल्लाह इनमें किसी किस्म की कोई लागर या कोई बीमार या वीकनेस नहीं है माशाल्लाह। और सभी की सभी चीज़ें सर की चोटी से लेकर पाँव तक बेऐब और बेदाग माशाल्लाह। ये चीज़ चेक करें, इनमें सभी माशाल्लाह जो है ना चिपटे सींगों में और ख़ूबसूरत अच्छे कलर प्रिंट हुए माशाल्लाह। हुस्न की शहजादियाँ और अनमोल हीरे माशाल्लाह। ये चीज़ चेक करें। हमारी कार्गो सर्विस ओवरऑल पाकिस्तान अवेलेबल है। इसके लिए टोकन बयान लगवाना शर्त है। टोकन और बयान लगवाना आपका काम, और इधर गंड से जानवर रवाना करना और ज़िम्मेदारी के साथ आप तक पहुंचाना हमारा काम होगा। आप जिस इलाके से मेरी वीडियो देख रहे हैं, कमेंट में ज़रूर राय दें कि आप दोस्तों को वीडियो कैसी लगी। रेट के हवाले से भी मुझे बताया करें। ये ज़्यादा अच्छी बात होती है कि आप दोस्त हमारे फार्म का लाइव विज़िट करें, हमें खिदमत का मौका दें। इंशाअल्लाह आप दोस्त मायूस नहीं होंगे, और जानवर आप दोस्तों की सोच से अच्छे और बालातर मिलेंगे, और अल्लाह के फजल से आप दोस्तों को तमाम तर सहूलियत मुयस्सर होंगी माशाल्लाह। चीज़ें आप दोस्त खुद चेक करें माशाल्लाह, आपकी आंखों के सामने माशाल्लाह। ये खीरी पट है, और माशाल्लाह ये भी क्रॉसशुदा, ये भी हैवाना बना रही है माशाल्लाह। ये चीज़ चेक करें, सभी की सभी चीज़ें एक से बढ़कर एक माशाल्लाह। नंबर 1 टॉप क्वालिटी में आने वाली ब्रीड आप दोस्तों को आप चला फिरा कर चेक करा रहे हैं माशाल्लाह। आप दोस्त चेक करें और तसल्ली के साथ इन्हें देखें। ये माशाल्लाह इनके बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हैं। ये साल में 2 दफ़ा सोई जा सकती हैं, और 3 से 4 5 बच्चे देने की हैसियत रखते हैं माशाल्लाह। अल्लाह के फजल से चीज़ें आप दोस्त खुद चेक करें माशाल्लाह। बाकी डिसीजन आप दोस्तों ने खुद करना है। दूध के एतबार से ये माशाल्लाह गाय और भैंसें जानी जाती हैं। आप दोस्त इन्हें जिस इलाके पहाड़ सहरा रेगिस्तान खा जिसमें रखना चाहें, ये ख़ुद को उस आबो हवा के मुताबिक ढाल लेती है। गर्मी और सर्दी बर्दाश्त करने की सलाहियत रखती है माशाल्लाह। ये चीज़ें चेक करें। एक न्यू फार्मिंग के लिए बेस्ट चीज़ें आप दोस्तों के लिए चॉइस किया माशाल्लाह। चंद पैसे लगाकर आप दोस्त लाखों के कमा सकते हैं माशाल्लाह। ये एक शानदार ऑफ़र है, और खुश नसीब इस ऑफ़र से फ़ायदा उठाएं।
जो भाई दोस्त इस हवाले से दिलचस्पी रखता है तो हमसे जल्द अज जल्द रब्ता फरमाए या हमारे फार्म का लाइव विज़िट करें, लाइव आकर जानवर चेक करें। चलिए आखिर में आप दोस्तों के साथ इनकी माकूल और मुनासिब प्राइस भी शेयर करता चलूँ। एक दांग ऑफ़र आप दोस्तों के लिए देने जा रहा हूँ। ये एक सेल लगी है माशाल्लाह, रेट में किसी किस्म की नाइंसाफ़ी या नाजायज़ी बिल्कुल नहीं है। बहुत मुनासिब और उम्दा प्राइस आप दोस्तों को देगा इंशाल्लाह। चीज़ एंड क्वालिटी आप दोस्त खुद चेक करें। इस लाट में पर पीस आप दोस्तों को सिर्फ़ और सिर्फ 25,000 रुपये का मिलेगा माशाल्लाह, बिल्कुल कन्फर्म प्रेग्नेंट माशाल्लाह। चलिए इजाज़त लेते हैं, अगली वीडियो में मुलाकात होगी। दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।